दोस्तों नमस्कार। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देव हेमियो हर्बल में। मैं डॉक्टर वासुदेव। इस वीडियो के माध्यम से हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि हमारे देश में बहुत सारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं जो औषधीय गुणों से परिपूर्ण होते हैं। जानकारी के अभाव में इसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। जानकारी प्राप्त कर हम जटिल से जटिल बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। इसी सिलसिले में आज हम एक ऐसे पौधा के बारे में जानेंगे जिसके लिए रामायण में वर्णन है। जब लक्ष्मण जी को शक्तिवान लगा मेघनाद के द्वारा, तो मूर्छित अवस्था से बाहर निकालने के लिए हनुमान जी को ये औषधि लाने के लिए भेजा गया। ये औषधि का नाम है संजीवनी बूटी। बहुत प्रचलित नाम है। संजीवनी के नाम से अक्सर सभी लोग जानते हैं लगभग। वही संजीवनी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, उसका पहचान करेंगे और उसका उपयोग के बारे में जानेंगे। ये पौधा कैसा होता है और ये कहाँ पाया जाता है। ये पौधा लिथोपैथिक पौधा है। ये दो चट्टानों के बीच में पाया जाता है। चट्टानों पे अक्सर ये चट्टानों पे ही पाया जाता है, चट्टानों के बीच में। तो आइए इस पौधा का पहले पहचान करते हैं और उसके बाद इसका उपयोग के बारे में जानेंगे कि ये किन किन बीमारियों में इसका उपयोग कर हम स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए पहचान करते हैं उस पौधा को जिसका नाम है संजीवन बूटी। ये रहा आपका संजीवन बूटी। ये पौधा का पहचान कीजिए। ये ज़्यादातर पत्थरों के बीच में पाया जाता है, चट्टानों के बीच में पाया जाता है। और ये तो अभी हरा है। इसको सूख जाने के बाद भी इसको पानी में डालने से, रात में पानी में डाल दीजिएगा, ज्यों का त्यों हरा हो जाएगा। ये पहचान कीजिए संजीवनी। आज हम लोग इसको हार्वेस्टिंग करने के लिए आए हुए हैं, इसको पौधा को। और हम लोग आए हुए हैं, साथ में हमारे माता पिता भी आए हुए हैं। इन्होंने बोले कि चलो एक बार चलते हैं, जो है हम भी थोड़ा सा घूमना फिरना भी हो जाएंगे। साथ ही बच्चे लोग भी आए हुए थोड़ा सा मस्ती करने के लिए। तो ये देखिए, इसका पहचान कीजिए बढ़िया से। और उसके बाद जो है इसका औषधीय गुणों के बारे में जानेंगे कि ये किन किन बीमारियों में उपयोगी है। दोस्तों, आयुर्वेद में इसको कई बीमारियों को ठीक करने के उपयोग में लाया जाता है। जैसे महिलाओं के लिए कई प्रकार के बीमारी होते हैं, जैसे इरेगुलर मेंसेज, मासिक स्राव अनियमित हो, दर्द के साथ हो, और साथ ही लिकोरिया जैसे प्रॉब्लम के लिए भी, जिसको लिकोरिया जैसे प्रॉब्लम है उसके लिए ये बहुत ही उपयोगी है। लीवर के संबंधित, लीवर में सूजन हो गया हो, कॉन्स्टिपेशन का शिकायत हो, गैस बनता हो, उसके लिए ये बहुत ही उपयोगी है। साथ ही ये घाव भरने के काम में घाव को बहुत तेजी से भरता है। ये अचेत अवस्था जैसे बेहोशी जैसे प्रॉब्लम को, ऐसा परेशानी हो, बेहोश होने जैसा, तो उसके लिए भी ये बहुत ही उपयोगी है, चाहे बेहोशी में कोई भी अवस्था हो। साथ ही पुरुषों के लिए भी उतना ही ये उपयोगी है। जैसे यौन से संबंधित प्रॉब्लम हो, उसमें बहुत ही उपयोगी है। स्टेमिना की कमी हो, उसमें भी बहुत उपयोगी है। जिसका शुक्राणु की संख्या कम हो, शुक्राणु का क्वालिटी सही ना हो, उसके लिए भी ये बहुत ही उपयोगी है। ये जॉन्डिस जैसे समस्या के लिए भी उपयोगी है। पेट संबंधित, जैसे लीवर में सूजन हो, कब्जियत हो, गैस हो, एसिडिटी हो, इसके लिए ये बहुत ही उपयोगी है। साथ ही पेशाब में जलन संबंधित जितने भी परेशानी हो, पेशाब में जलन होता हो, उसके लिए भी ये अद्भुत है, दिव्य है। ये कफ को संतुलित कर खांसी जैसे प्रॉब्लम को ठीक करने में सहायक है। ये रोमेटिक, गठिया
जोड़ों का दर्द जैसे समस्या के लिए भी ये बहुत ही उपयोगी है। इसमें ज्वरनाशक गुण पाए जाते हैं। इसमें सभी तरह के बुखार को भी कम करने में सहायक है। सर्दी, खांसी, जुखाम जैसे समस्या के लिए भी बहुत उपयोगी है। ये पौधा उल्टी, दस्त जैसे समस्या के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। यूँ कहें कि संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए ये पौधा अमृत समान है, दिव्य है, अद्भुत है, चमत्कारी है। ये संपूर्ण स्वास्थ्य को स्वस्थ रखने में उपयोगी है। इसका सेवन पाउडर के रूप में कर सकते हैं। इस पौधा को कूट पीस कर पाउडर बना लें और सुबह शाम पाउडर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, पेस्ट के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कई तरह से इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। 1 चम्मच सुबह शाम इसका गुनगुना पानी के साथ ले सकते हैं या चिकित्सक के देख रेख में लें, उनके निर्देशानुसार लें, उचित रहेगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। फिर मिलते हैं कोई महत्वपूर्ण जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।